टीबी के बाद ये खांसी के दौरान जो ब्लीडिंग हो रही है, ये कब इमरजेंसी बन सकता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर खांसी के साथ बार बार खून आ रहा है, चाहे क्वांटिटी कम ही क्यों ना हो, तो डॉक्टर को जरूर दिखाइए। और अगर एक बार में ज्यादा खून आए, सांस लेने में दिक्कत हो या पेशेंट को चक्कर या बीपी का कम होने लगा हो, ये एक इमरजेंसी समझिए और तुरंत हॉस्पिटल उनको ले जाइए। हिमोप्टाइसिस को कभी भी इग्नोर नहीं करना चाहिए।